हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम सीखेंगे कि एक जो हार्ड डिस्क होती है हमारे कंप्यूटर की, उसको कैसे रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमें कैसे पता चले कि जो हमारी हार्ड डिस्क होती है उसमें प्रॉब्लम है। ठीक है, हमारा सिस्टम दिखाता है डिस्क बूट फेलियर। ठीक है, तो इसमें भी हमारी जो हार्ड डिस्क होती है ये खराब होती है। ठीक है, हमारा सिस्टम कई बार स्टार्ट हो जाता है, ब्लैक स्क्रीन आ जाती है, उस पर ऊपर दो लाइनें लिखा जा सकती है कि रिबूट एंड सेलेक्ट प्रॉपर बूट डिवाइस। तो इसमें हमारी जो हार्ड डिस्क होती है वो सिस्टम डिटेक्ट नहीं कर रहा होता है, इसमें भी हार्ड डिस्क की प्रॉब्लम है। अगर हमारी विंडो हो जाती है, ठीक है, और जल्दी ही एक दो दिन में, चार पांच दिन में करप्ट हो जाती है, उड़ जाती है, तो इसमें भी हमारी हार्ड डिस्क की प्रॉब्लम 99% होती है। हम हार्ड डिस्क में पावर लगा देते हैं, ठीक है, और इसमें कट कट की साउंड आती है कि पीछे कट कट है। ठीक है, तो इसमें हमारी हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम ही होती है 100%। तो दोस्तों, मैंने यह प्रॉब्लम बताई, अब मैं स्टेप बाय स्टेप इनके सॉल्यूशन भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले कोई भी हार्ड डिस्क में कोई भी प्रॉब्लम हो, आपको जो फर्स्ट एड होती है, जो हार्ड डिस्क के लिए फर्स्ट एड वो देनी होती है। सबसे पहले जो ये वायर है ये चेंज कर दीजिए। ठीक है, और ये जो साटा केबल है ये तो 100% आपको चेंज करनी होगी। ठीक है, सबसे पहले पॉइंट ये है। अगला पॉइंट है कि आप जैसे ये पॉइंट दिखाई दे रहे हैं आपको, ये दो पॉइंट, ये साटा का पॉइंट है डाटा सिग्नल के लिए, और ये पावर सिग्नल के लिए। ठीक है, इनको अच्छी तरह से साफ कर ले। इसको आप ये जैसे रबड़ है, ठीक है, इससे साफ कर सकते हो, ऐसे धीरे धीरे रबड़ से साफ कर सकते हो। आप इन पॉइंट को थिनर के साथ है, और जैसे वो नेल पेंट रिमूवर होता है उससे भी साफ अच्छी तरह से कॉटन से लगाकर कर सकते हो। ठीक है, अगर इसके बाद भी आपकी हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम है तो आप जैसे ये पावर केबल है ये इस पे लगाओ, बाहरी सिस्टम के लगा के देखो कि आपकी हार्ड डिस्क में कोई एक्टिविटी हुई। आपको कैसे पता चलेगा कि इसकी मोटर घूम रही है? सबसे पहले पावर चेक करो, पावर आ रही है या नहीं हार्ड डिस्क में। आप पावर लगा के इसको ऐसे हिला के देखो थोड़ा, अगर इसमें आपको कुछ अलग से महसूस हो, जैसे कंपन और थोड़ा इम्बैलेंस सी हार्ड डिस्क हो, तो इसका मतलब है कि हमारी पावर आ रही है। अगर नहीं आ रही है तो आपको सबसे पहले ये हमारा जो लॉजिक कार्ड है ये खोल लेना है। ठीक है, इसको हम एक बार खोल लेते हैं। ये मैंने खोल रखा है, दो ही नट लगा रखे बस, ताकि आपका जो टाइम है वो बर्बाद ना हो। ये मैंने खोल दिया। ठीक है, इसमें क्या पॉइंट है? सबसे पहला पॉइंट है कि आप जो ये लॉजिक कार्ड है इसको मोटा मोटा चेक करो, कहीं से ये कोई कंपोनेंट फटा हुआ तो नहीं है, जैसे आईसी है, और कोई जला हुआ कंपोनेंट तो नहीं है इसमें। फिलहाल कोई भी कंपोनेंट, जैसे मेन होते ही यहाँ पे, यहाँ से जो पावर जाती है इसके आसपास के कंपोनेंट चलते हैं ज़्यादातर। ठीक है, तो ये देख लो, ये दो हैं इसके मेन। ठीक है, एक आईसी है सिग्नल के लिए, ठीक है, और ये है। ठीक है, ये खराब नहीं होती ज़्यादातर, इसमें ट्राई सोल्डरिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। आपने चेक कर लिया कि इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है जो पावर से रिलेटेड है। तो अब आपको अगला पॉइंट क्या है कि अब कैसे पता चलेगा कि हार्ड डिस्क नहीं चल रही? एक पॉइंट वो हो सकता है कि हार्ड डिस्क में करंट ना आ रहा हो, कि ये जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहे हैं ये तो हो गए हमारे सिग्नल के पॉइंट, जो यहाँ अटैच होते हैं, जो हार्ड डिस्क में मीडिया होता है अंदर, उससे सिग्नल लेके हमारे कंप्यूटर तक इन्हीं के जरिए पहुंचता है। ठीक है, और दूसरा पॉइंट होता है ये हार्ड डिस्क के ट्रैक है। ठीक है, इसको पावर यहाँ से मिलती है, ये प्रॉपर रूप से अटैच नहीं होंगे तो सिग्नल नहीं पहुंचेंगे, तो हार्ड डिस्क स्टार्ट नहीं होगी। इसको भी आप जो रबड़ से अच्छी तरह से साफ कर लें, और इन पॉइंटों को भी अच्छी तरह से रबड़ से साफ कर लें। ठीक है, ये आपने कर लिया। ठीक है, और फिर आपको ये अपने पॉइंट साफ कर लिए। ठीक है, दोबारा से इस प्लेट को दोबारा लगाओ, ठीक है, अच्छी तरह से, और अपने सिस्टम में चेक करके देखो। अगर फिर भी आपकी हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं हो रही है तो आप ये जो प्लेट है वापस निकाल लें, और इसके जो एक कंपोनेंट है, ठीक है, ये कुछ कंपोनेंट है ये चेक करें। इसके लिए आपको मल्टीमीटर बीप पे सेट कर लेना है। ठीक है, ये बीप पे पहले से सेट है। ठीक है, और ये जो कंपोनेंट है ये पावर के कंपोनेंट है पहले। ठीक है, इनको चेक करें। ठीक है, रीडिंग आ रही है,
इन पे किसी पे भी बीप नहीं आनी चाहिए एक तो, ठीक है, और ये फटे हुए नहीं होने चाहिए, ठीक है। जैसे ये देखिए, ठीक है, ये ओके है, ठीक है। अगर इन स्टेप से आप अपनी हार्ड डिस्क को चेक करते हो या ठीक करते हो तो 100% आपकी हार्ड डिस्क ठीक हो जाएगी।